अंकित सर, अब तो विंटर भी चालू हो गया, तो आज आप क्या लेके आए हो? मैं लेके आ चुका हूँ सर्दियों में गर्म पानी का सॉल्यूशन। तो आप देख सकते हैं ये वाटर इंस्टेंट वाटर हीटर है। यहाँ पे एक सेकंड, बस सिंपल सा इंस्ट्रक्शन है। आपको यहाँ पे एक प्लग में डालना है और अपना एक पानी का जो नल आता है उसमें आप डाल सकते हैं। यहाँ पे ये आपको दिया रहेगा एक साथ में, ठीक है। ये देखिए, बस इसको सिंपल यहाँ पे कनेक्ट करना है और इसको यहाँ पे पानी की पाइप में जो है आपके वहाँ कनेक्ट कर दीजिए और गर्म पानी के मजे उठाइए।